बैक से व्हील जो हमने इतना मेहनत करी थी पेस्टिंग वगैरह, तो उसका फाइनल लुक हमने ये फ्रेम बनवा दी है इसका बाहर से। ये हमने नहीं बनाया, हमने बाहर से बनवाया। तो आज आपको दिखाते हैं और कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताना कैसे लग रहा है। और किसी भी भाई को, बहनों को, किसी को भी चाहिए हो फॉर अपने रूम, ऑफिस वगैरह किसी भी डेकोरेशन के लिए, वॉल डेकोरेशन के लिए, प्लीज़ कॉन्टैक्ट अस, वी विल सेल दिस एज वेल। सो ये फाइनल है, दिस इज़ द फाइनल लुक। ये सब बिल्कुल नई प्लास्टिक कोटेड हो रखी है। ये आज ही फ्रेमवर्क होके आया है, ठीक है। अगर आपको आईफोन 10 कोई भी मॉडल्स के, आईपैड 1 जनरेशन, 2nd जनरेशन, जो भी आईपैड के चाहिए हो, प्लीज़ डू कॉन्टैक्ट अस। थैंक यू। कोई भी फ्रेंड्स सर्कल में किसी को भी आईफोन 10 का चाहिए तो नेक्स्ट हम आईफोन 10 का बनाने लगे हैं। ये भी सेम A3 साइज शीट में बनेगा, आप चेक कर सकते हो। ये थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है। ये आईफोन 10 का बनेगा मॉडल। तो अब हम इसकी नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, इसमें सारे स्पेयर पार्ट्स लगाएंगे जेन्युइन, उसकी वीडियो बनाएंगे अब। स्टे ट्यून्ड।